आज आप लोग को मैं एक बड़े ही मज़ेदार गेम बताने जा रहा हूँ जो कि आप टाइम पास करने के लिए यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जैसा कि यार बहुत क्वालिटी अच्छा, लेकिन ये आपको 100 MB में के अंदर मिल जाएगा और ये प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल है। ये आप देख रहे हैं ये ब्राउन ब्राउन, वैसे ही मुझे इधर करना है। ये देखिए अब हमारा पजल सॉल्व हुआ। आपको हिंट नहीं दिया जाएगा, आपको खुद से सॉल्व करना होगा। और ये गेम जब आप बोर हो रहे हो तो टाइम पास करने के लिए अच्छी चीज़ है। तो आशा करता हूँ आपकी वीडियो आप लोग को अच्छी लगे। अगर वीडियो अच्छी लगे